बहुत दिनों की खांसी मतलब वो निमोनिया में बदल जाएगी, ऐसा नहीं होता है। खांसी एक बीमारी नहीं है, ये एक प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। जब बच्चा खांसता है, उसके अंदर जो म्यूकस है, जो भी वो एयरवे को इरिटेट कर रहा होगा, वो बाहर आने में मदद मिलती है। यदि अपन इसको दुश्मन समझ के या इसको दबाने वाली दवाइयां देंगे, काफी पेरेंट्स बोलते हैं कि इसकी खांसी है, इसे दवाइयां दे दो। ऐसा नहीं करना चाहिए। जिस खांसी में बच्चा खेल रहा है, उसकी नींद डिस्टर्ब नहीं हो रही है, साथ में फीवर नहीं है, तो यह एक जस्ट प्रोटेक्टिव खांसी है। प्लीज लेट इट बी देयर एंड go to your doctor. अगर वो evaluate करेंगे, if it's required then only treat it. Don't give unnecessary cough medicines.